तो लग रहा है कि आप जीत गए। मनोज जी, मैं सबसे पहले बता दूं कि राष्ट्रीय लोकदल के प्रत्याशी को हमारा भी समर्थन था, हमने समर्थन दिया था। हमारी जो लोकल यूनिट थी बराबर वहां पर काम कर रही थी और उसको मुझे लगता है राष्ट्रीय लोकदल के राष्ट्रीय अध्यक्ष श्री जयंत चौधरी और श्री अजीत सिंह जी ने इस बात को माना है, धन्यवाद किया है। अखिलेश यादव जी ने भी कहा है। मैं आपको बता दूं कि 4 साल का जो भारतीय जनता पार्टी प्रोपोगंडा बना रही थी, 4 साल का जो विकास, मुझे लगता है असली जवाब कैराना और पूरे देश के उपचुनाव में जनता ने दे दिया है। और आने वाले 2019 में इसी पर इनकी मोहर लगेगी कि आप सीखने जाओ, क्योंकि आप में देश चलाने की काबिलियत नहीं है। वीरपाल सिंह यादव जी हमारे साथ मौजूद हैं। जसवंत जी, सीधे आपके पास आऊंगा। जब आलोक अवस्थी जी बोल रहे थे तो आपकी आवाज कुछ मुझे कानों में सुनाई दे रही थी और उन्होंने साफ तौर पर कहा कि आपने देवबंद से फतवा जारी कराया, जिन्ना के मुद्दे को आपने जिंदा रखा। और आप कहते हैं गन्ना, जिन्ना पे खेलेंगे और गन्ने की बात करेंगे। मनोज जी, मैं आपको फिर बता दूं कि ये इनका दोहरा चरित्र है। एक तरफ ये कहते हैं कि चीनी बहुत पैदा हुई है। अरे भैया, तो पाकिस्तान से 15,000 मीट्रिक टन चीनी क्यों मंगा रहे हो आप? सब है। आपने कहा था 14 दिन में भुगतान करेंगे, जनता ने उस बात को मानकर आपको वोट दिया, आपकी सरकार बनी। अब आप कहते हो भुगतान नहीं कर पाएंगे, इसीलिए आपको सीखने के लिए जाना होगा वापस 2019। और जब 76 रुपए है और आसमान छूता हुआ पेट्रोल और डीजल का दाम है, तब ये दूसरी बात कर रहे हैं। अंशु बोलिए, क्या कह रहे थे मनोज जी? सबसे बड़ी बात ये बार 76 रुपए कांग्रेस के समय पेट्रोल था। इनसे पूछे, उस समय अंतरराष्ट्रीय तेल की कीमत $123 प्रति बैरल थी। जब $1 रुपए था, प्रधानमंत्री जी बयान देते थे। आज 69 रुपए 23 पैसे का डॉलर है। आज प्रधानमंत्री जी को क्या सांप सूंघ गया है? सवाल यह है कि निर्यात घटा है। पूरे 19 लाख करोड़ का निर्यात कांग्रेस के समय में होता था, आज 10 लाख करोड़ का निर्यात है। हमारी जीडीपी इसीलिए गिर रही मनोज जी, क्योंकि निर्यात हमारा घटा, इसलिए डॉलर बढ़ रहा है। ये देश को चौपट करने लगे। वाकई में इनको 2019 में जंगल में जाके सीखने की जरूरत है। चाहे अकाली हो चाहे शिवसेना हो, क्या पूर्ण बहुमत, अगर भारतीय जनता पार्टी अगर पूर्ण बहुमत सरकार नहीं आई, क्या राजनाथ सिंह को ये प्रधानमंत्री बनाएंगे? मेरा सवाल है, क्योंकि ये बार बार प्रधानमंत्री पे आवाज उठाते। नरेंद्र मोदी से कोई से नाखुश है। एक तो उसके खाद पानी बिजली सब महंगा है, उसका एक प्रतिफल है कैराना पे। आज जो कैराना में दिखाई दिया, वहाँ कार्यकर्ता नहीं लड़ा, वहाँ किसान खुद लड़ा है और किसान लड़कर बता दिया कि हम क्या हैं, उसने सिद्ध किया है। भारतीय जनता की ये 46 दलों का एनडीए, कौरवों का ये गठबंधन जो जनता का खून पी रहा बराबर, डीजल पेट्रोल महंगाई बेरोजगारी से, मैं जानना चाहता हूँ इनको इधर के प्रधानमंत्री और गठबंधन की इतनी चिंता क्यों है? मनोज जी, ये जो जीती, मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ की सीट आपने छीन ली, कैराना जीत ली आपने। मैं मान लिया कि पश्चिम उत्तर प्रदेश में आपका डंका बजने लगा। अब तो विपक्ष के एक होने का समय आ गया। क्या आपको लगता है कि वास्तविक तौर पर अब, जबकि 1 साल भर का भी समय नहीं बचा है, एक चेहरा तैयार हो जाना चाहिए संयुक्त विपक्ष का, ताकि जनता भी समझ जाए कि इस बार भारतीय जनता पार्टी से मोदी और संयुक्त विपक्ष की तरफ से फला लड़ने जा रहे हैं? देखिए मनोज जी, है हमारे बीच में पद को लेकर मार नहीं है, आपस में पद को लेकर खींचतान नहीं, लड़ाई मुद्दों की है। लड़ाई मोदी के भ्रष्टाचार, जुमलेबाजी बनाम किसानों की समस्याएं, देश की समस्याओं के चुनाव, ये चुनाव मुद्दों पर होगा। मनोज जी, ये हो जाए, हमारी रणनीति काम आई कि मुख्यमंत्री आ रहा, प्रधान उप मुख्यमंत्री आ रहा, और ये नूरपुर हारे और कैराना हारे, जो इनकी पुश्तैनी सीटें थी। नाम लेने वाला नहीं, इतना बदनाम कर दिया योगी जी को बैठा के। आज नूरपुर में प्रत्याशी निकाला था जुलूस, बीजेपी के कार्यकर्ताओं ने कट्टा बम तक चलावा। गाता हूँ कमजोर जमाने में, मैं झूम के गाता हूँ कमजोर जमाने में, एक आग लगा ली है एक आग बुझाने में। मैं सोच के दरिया में कूद गया यारो, ये सोच के दरिया में मैं कूद गया यारो, वो मुझको बचा लेगा, माहिर है बचाने में। ये जनता की आवाज है, ये जनता चाहती है, वो आपके भरोसे दरिया में कूदती है कि आप उसे बचा लेंगे। तो तय करिए कि जनता से मत खेलिए, जनता की उम्मीदों से कोई न खेले। राजनीति जरूरी है, लेकिन राजनीतिक दलों के बीच में जनता के साथ सियासत मत करिए। कल एक और मुद्दे पर, एक और मुकाम पर आपसे मिलेंगे, और जब मिलेंगे तो कहकर ही मानेंगे।